हेलो पीपल, व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू शो कड़क रिएक्शन। मैं हूं शाविस। ओके, आज हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं एक ट्रेलर के ऊपर जिसका नाम है पपन। पापन सुरेश गोपी की फिल्म है। ये भी याद है या भूल गया? यस नो, सुरेश गोपी का हमने इनका एडिट देखा था, एडिट भी देखा था उनके ट्रेलर्स के ऊपर भी उन्होंने रिएक्ट किया है पुराने चैनल में, इस चैनल में अवेलेबल नहीं है। सो आज हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं पपन के ट्रेलर के ऊपर। ये आया है अब से 4 घंटे पहले, ये कल आएगा वीडियो हमारा, तो हो जाएगा ऑलमोस्ट 18 घंटे। शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल रिंग कीजिए फॉर मोर एंटरटेनमेंट, फॉलो इंस्टाग्राम के लिए डिटेल्स हमने दिए हैं। लेट्स स्टार्ट। यस गो। क्यूब्स കരമുള്ള എല്ലാ ഉപകരണം കൊണ്ട് തലക്കെടുക്കുക, ജനിറ്റൽസ് തനി തകർക്കുക, കത്തി കൊണ്ട് നെഞ്ചിൽ 2 തവണ ആഴത്തിൽ കുത്തുക. ഹി ഈസ് സൈക്കോപാത്ത്. സീസർ നല്ലവനോ കെട്ടവനോ, ഈ ചോദ്യത്തിന് ചരിത്രത്തിൽ ഉത്തരവില്ല. കില്ലർ മെന്റലി ഇൻസെയിൻ ആണെങ്കിൽ ദിസ് കുഡ് ജസ്റ്റ് ബി എ സ്റ്റാർട്ട്. ഇനി ഒരു മതം കൊണ്ട് നടക്കുന്നവരെ നമ്മൾ കാത്തിരുന്നാൽ വീണ്ടും ഫോഴ്സ് കണ്ടെത്തും. ഒരാളുടെ ഇന്നത്തെ ക്രൈമിന് പിന്നിൽ അയാളെ വേദനിപ്പിച്ച എന്തിന് നമ്മൾ അന്വേഷിക്കുന്നത് ആ ഭ്രാന്തനെയാണ്. ഞാൻ ചെയ്ത ശരികളിൽ കേരളത്തിലെ 455 സ്റ്റേഷനിലെ 49,000 പോലീസുകാരെ ഒരുമിച്ച് ഇറങ്ങിയത് എബ്രഹാം മാത്യു മാത്രന് നിന്നെയും പേടിയില്ല, നിന്റെ പോലീസിനെയും പേടിയില്ല. ഒരു മരണം കൂടി എന്തായാലും സംഭവിക്കും. From the very 10 seconds of this movie, I decided I'll watch this movie. From the very 10 seconds, because I knew there is something different. In the whole trailer, they did not show who is the killer. Like, they did not show the face reveal. Starting में ऐसे दिखाया गया कि सुरेश गोपी ने किलर. Exactly. It's like, again, it suddenly changed. और उसके बाद वो एक He's a police officer. Yeah. और मुझे actually ये बहुत ही you know क्या बोलते हैं, मैं इस जॉनर से बहुत ही प्यार करता हूँ, ऐसे जॉनर की बहुत फिल्म सस्पेंस थ्रिलर, मिस्ट्री, एंड आई थिंक मलयालम तमिल इंडस्ट्री हैव गिवन अमेजिंग फिल्म्स लाइक दिस रिसेंटली। हर्ड अबाउट इट, या दे आर अमेजिंग फिल्म। रतसन है, फॉरेंसिक है, देयर इज अंजनी पुत्रा, आई हैव सीन ऑल दिस फिल्म्स, दीज आर द अमेजिंग फिल्म्स। ऐसी फिल्में, ऐसी फिल्मों का रीमेक अब बॉलीवुड में बन भी रहा है, बट आई डोंट थिंक जो क्रेज वो फिल्मों में है, देयर आर द crazy films I have seen, the authenticity what they have, yeah, very, and you know whole film wo alag hi track mein leke jate hain, aur har wo film mein ek track chalta rehta hai jo hum log note nahi karte, end mein wo reveal karte hain, tab hame ehsaas hota hai yaar ye to aise hua tha. That's the thing, that's the quality, that's the you know achhi baat hai Ratasan ki ya phir Anjani Putra ki, forensic ki, all those films, and I think this is a very interesting concept. अच्छा कॉन्सेप्ट है ये, किलर्स वाला बहुत बना है ऐसे, मैड वाले, मैड किलर्स, साइकोपैथ किलर्स के बनते रहते हैं एक्चुअली। हां, बेसिकली जब भी इसके ट्रेलर्स आते हैं तो किलर को डेफिनेटली रिवील नहीं करते, यहां तक मतलब कि जो भी मेन लीड है हमारा, वो या तो पुलिस ऑफिसर रहता है, या तो उनका हेल्पर रहता है, या फिर कोई फॉरेंसिक का मतलब बंदा, जितने मैंने फिल्म देखे हैं तो पॉजिटिव कंफर्म है वो, स्टार्ट से एंड तक कंफर्म पॉजिटिव कैरेक्टर में ही रहता है वो,
लेकिन यहाँ पर सुरेश गोपी को एकदम नेगेटिव तरीके से दिखाया गया है, देन टर्न्स अगेन के पॉजिटिव है वो. सो इट्स अ क्वाइट इंटरेस्टिंग फिल्म. ये फिल्म आने वाली कब है यार? एंड आई थिंक बीजेम वॉज ऑल्सो नाइस. सुरेश गोपी, देर इज नो डिटेल्स अबाउट द रिलीज डेट. सो व्हाट्स योर टेक? No, I definitely, it's going to be amazing. Of course, we have watched many, many such movies जिसमें जो इस तरह का जो जॉनर इस्तेमाल किया गया है. But again, I am very damn sure that considering the trailer and how it has been smartly edited, and I am sure the movie is also smartly made because you can actually sense trailer में बता रखा है. Trailer में it doesn't matter कि आपने क्या दिखाया क्या नहीं दिखाया. The smartness which is it has been edited, the person who is behind editing this trailer must be behind making of this movie also. And from that concept we can understand ke haan, they would have put in some mind here. Is aur Suresh Gopi ko agar leke kuch picture kar rahe hain to choti moti picture to ho hi nahi hogi nahi wo. There is a different thing. Aur ek ke Malayalam industry mein aur ek cheez hai, jo banda edit trailer edit karta hai wo zaruri nahi ki wo film edit kare. Jo teaser edit kare wo zaruri nahi ki trailer edit kare. Aisa to generally hota hai, but still जो भी एडिट करें डेफिनेटली एडिटर का बहुत बड़ा योगदान रहता है उसमें. लेकिन उसके जो पीछे जो डायरेक्टर की जो सोच होती है, जो वो चाहते हैं कि हमें ऐसा आउटपुट मिले, वो बहुत मैटर करता है. तो डेफिनेटली एडिटिंग वाइज तो ये होगा ही, बट आई थिंक बहुत ही अमेजिंग फिल्म निकलने वाली भी है. एंड आई थिंक बहुत दिनों के बाद में कोई भी मलयालम फिल्म का इतना बड़ा ट्रेलर देखा है मैंने. इट्स क्वाइट बिग, मैं बोला ना था इट्स क्वाइट बिग. मलयालम फिल्म के ट्रेलर से आते ही नहीं कब एंड होगा, कब एंड होगा. जा रहा है. बट इट वॉज कैप्टिवेटिंग. इट वॉज इट आई नॉट इज लाइक ओके समथिंग मोर. And I love the authenticity, like how authentic they have kept it. And first of all, they're starting with they show the video of a cops and jo lash ki photo dikhai gayi thi ya fir wo murder ki. They're all looking very aesthetically and very good, matlab very appealing lag rahe the wo. Yeah. Otherwise, yahan pe to ek movie aayi thi Parineeti Chopra ka, ek mark aaya tha yahan pe, ek wo hit mark ek Netflix ki movie aayi thi. The girl in the train. Wo itna fake tha, laga ke chocolate lagaya hua yahan. अगेन यहाँ पे इन्होंने एक होल एक डेड बॉडी को दिखाया गया एंड इट्स वेरी अपीलिंग एंड इट्स एक्चुअली फील दैट इट वाज फिल्म आल्सो वेरी डार्क. एंड जो भी नाइट सीक्वेंस थे वगैरह थे बहुत ही डार्क और बहुत ही अलग ही कलर ग्रेडिंग रेड कलर का जो उन्होंने ये दिया था. इट वाज अमेजिंग. या इट वाज अमेजिंग ट्रेलर. लेट अस नो कि ये फिल्म कब आने वाली है, बिकॉज यहाँ पर रिलीज डेट का हमें पता नहीं चला. अगर ये फिल्म आने वाली है ईद तक डेफिनेटली देखेंगे और रिव्यू भी करेंगे हो सके तो. So yeah, ये तो हमारा reaction पापन के trailer के ऊपर. And what's the meaning of पापन? Did you see that? पापन maybe it's like wrong, he's talking about right doing, wrong doings and all that. तो पापन basically हो सकता है कि पाप like the sin. Sin. The sinner. Maybe. The right or wrong something like that. The sinner maybe. हाँ, हो सकता. Let us know the exact meaning in the comment box. वहाँ पर आया एक line आई, but I don't think कि वो actual meaning थी. It was a dialogue of Suresh Gopi also, because दो lines आए थे वहाँ पर. या लेट अस नो इन कमेंट बॉक्स इफ इसका एक्चुअल मीनिंग क्या है. जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब की नोटिफिकेशन बेल रिंग कीजिए फॉर मोर एंटरटेनमेंट. यू कैन फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम्स के लिए डिटेल्स हमें दिए हैं. दिस मोमेंट शाबीज नोमो दिनायत साइनिंग ऑफ.